डैम जो है वो तबाह हो जाएगा। जंगल में जाते हुए मुझे इस चीज़ की समझ नहीं लगी कि जंगल के अंदर इस इंसेक्ट किलर को लगाने का क्या मकसद है। नीचे इतनी गहरी खाई है, देखें आप, यहाँ से हम छलांग भी लगा सकते हैं। पापा मैं जीती, मुझे ये पक्का पता है। वैसे में किसी भी हाईवे पर सफ़र करते हुए हमें जो रेस्ट एरिया मिलते हैं वो बहुत ही खूबसूरत होते हैं, और ये रेस्ट एरिया, इसका नाम है ब्लू स्टार मेमोरियल हाईवे। ये वर्ल्ड वार 2 में जितने आर्म फोर्सेस ने हिस्सा लिया था उनकी याद में यहाँ पे ये कतबा लगाया गया है ताकि लोग उनके सेक्रीफाइस को याद रख सकें। और यहाँ का जो सीन है वो ये है कि यहाँ पे घूमने फिरने के लिए और रेस्ट करने के लिए इस तरह का सीन मिलता है हमें। हवा तेज़ चल रही है, वो देखें सामने एक फैमिली जो है वो खाना भी खा रही है। इसके अलावा यहाँ पे फ्रूट भी लगा है। ये कुछ अभी कच्चे हैं, कुछ पक चुके हैं और बहुत ही मज़े के हैं, टेस्टी हैं। हम अपनी मंजिल पर पहुंच चुके हैं और गाड़ी की पार्किंग के लिए जो परमिट मिला है वो रखते हैं हम डैश पे और गाड़ी को करते हैं ऑफ और निकलते हैं बिस्मिल्लाह पढ़ के बाहर। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अपनी ज़िंदगी की तमाम तर खुशियाँ खूब इंजॉय कर रहे होंगे अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तरह। ये देखें जी, हल्की हल्की लहरें और सामने ग्रीन पहाड़ियाँ, तेज़ हवाएं, खूबसूरत मनाजिर। अल्हम्दुलिल्लाह लोग इधर फिशिंग कर रहे हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं एक डैम पर जिसका नाम है सैन पेब्लो रिजर्वायर रिक्रिएशन एरिया। ये सिर्फ एक रिक्रिएशन एरिया या रिजर्वायर नहीं है, बल्कि यहाँ पर लोग पिकनिक के लिए आते हैं, फिशिंग के लिए आते हैं, बोटिंग के लिए आते हैं और इन हसीन नज़ारों का जो है वो नज़ारा करने आते हैं, इंजॉय करने आते हैं। इसी तरह आज मैं भी अपनी फैमिली के साथ यहाँ पर इंजॉय करने के लिए आया हूँ और आगे चलकर आपको इसकी हिस्ट्री भी मैं बताता हूँ। यहाँ पे मज़ीद इंजॉय करते हैं। गाड़ी के लिए जो है वो पेट्रोल की ज़रूरत होती है और इंसान के घूमने फिरने के लिए जो है वो पेट पूजा की ज़रूरत होती है। उसके लिए सबसे पहले जो है हमने फैसला किया कि पेट पूजा की जाए ताकि घूमने में और इंजॉय करने में कोई मुश्किल ना हो। उसके लिए माशाल्लाह से हम घर के बने बर्गर लेकर आए हैं और ऐसी सीनरी पे खाने का अपना ही मज़ा है, और वो भी घर का बर्गर। तो बिस्मिल्लाह करते हैं। ऐसे तो गर्मी है लेकिन यहाँ पे डैम की वजह से, ठंड होने की वजह से हल्की हल्की ठंड है, धूप पे बैठना अच्छा लग रहा है और साथ में गरम गरम चाय। आए हाय हाय। ध्यान से गिरना। अच्छा आपको बस मेरी गिरने लगी थी ना। आराम से गिरते पापा, ऐसे ना गिर के बच्चे आराम से गिरना। गाइस तो ये देखें गाइस, मैं घूमते घूमते 5-6 का पास पहुंच गई। दुआ करने के अंदर से मोती निकल जाए और आप लोग करना और मैं भी करूंगी। मोती जो है वो डीप ओशन में ऐसे बड़े शैल होते हैं, उनमें से मोती निकलते हैं। इसमें से क्या कीड़े निकलेंगे या रेत निकलेगी। अच्छा दोस्तों, मैं आपको सामने से सूरज भी पड़ रहा है। अच्छा दोस्तों, इस वक्त हम डैम पर मौजूद हैं। इस डैम का नाम है सैन पेब्लो डैम और इसकी हिस्ट्री अगर आपसे शेयर करूं तो 1919 और 1920 में इस डैम को इसलिए बनाया गया था ताकि ईस्ट बे एरिया के लोगों के लिए क्लीन ड्रिंकिंग वाटर को जो है वो स्टोर किया जा सके। यहाँ पे हम स्विमिंग नहीं कर सकते, बोटिंग कर सकते हैं क्योंकि ये क्लीन ड्रिंकिंग वाटर है, और फिशिंग कर सकते हैं। 2007 और 2008 के दरमियान इस डैम को मज़ीद अपग्रेड किया गया था क्योंकि साइंटिस्ट का ये ख्याल था कि अगर यहाँ पे अर्थक्वेक आया तो ये डैम जो है वो तबाह हो जाएगा।
तो इसलिए आज लोग यहाँ पे जो है वो पिकनिक भी मनाते हैं, घूमने फिरने के लिए आसानी से आते हैं, बोटिंग करते हैं और फिशिंग करते हैं, इंजॉय करते हैं अपनी लाइफ को। आगे हम चलते हैं उस साइड पे और उधर भी देखते हैं कि इस डैम की और खूबसूरती क्या है। पार्किंग के साथ ही ये एक प्ले एरिया और पिकनिक एरिया भी है। लोग यहाँ पे इंजॉय कर रहे हैं, खाना खा रहे हैं, बच्चे जो हैं यहाँ पे खेल रहे हैं। और ये अभी मैं रिकॉर्ड नहीं कर सका, यहाँ पे हैप्पी बर्थडे इंजॉय हो रहा है। ये अभी मैं रिकॉर्ड नहीं कर सका। डैम पर मौजूद जो एक शॉप बनी है और रेस्टोरेंट भी है शायद, उसका एक रास्ता ऐसा लग रहा है जैसे पता नहीं हम किसी हॉन्टेड प्लेस पर जो है वो जा रहे हैं। ये देखें, और इसके नीचे का हिस्सा, इस साइड पर वो बोट्स खड़ी हैं। आज है तो सैटरडे लेकिन लोग इतने ज़्यादा नहीं हैं। पहले जब मैं एक दफ़ा दोस्तों के साथ आया था तो काफ़ी ज़्यादा जो है वो रश था। ये यहाँ का जी शॉपिंग सेंटर है, ये कैलिफोर्निया का झंडा, शर्ट्स और टॉयज, कप्स, कैप्स, ये सारा सामान है फिशिंग का। ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ ज्वेलरी और शो पीस, बैचेस, हीलिंग स्टोन, क्या बात है। ये देखें जी, फिश, शार्क, बच्चों के टॉयज। अच्छा, प्लीज पापा। ये मॉन्स्टर ट्रक्स, ये देखें जी, रीच अपनी गोद में बच्चों को बिठा के और बुक पढ़ रहा है, क्या बात है, पढ़े लिखे रिच। हाँ, लब गया जी, लब गया। ये देखें जी, ये है क्लेरेंस ई विल्सन। इस बंदे ने 40 साल तक स्पोर्ट्समैन के लिए काम किया और इसी बंदे की कोशिशों की वजह से ये रिक्रिएशन एरिया जो है पब्लिक के लिए ओपन किया गया था। हम आए थे यहाँ पे बोटिंग के लिए। इसी जगह पर आए और बोटिंग ना करें फिर मज़ा नहीं है, लेकिन अब क्या कर सकते हैं, वो बंद कर चुके हैं। यानी खड्डे खेलनी है। मैंने बोला था पापा, मैंने पापा इसके बाद आप हफ्सा के साथ खेलिएगा, इसके बाद आप हफ्सा के साथ। ये गलत बात है, मैंने आपको चलो बोला था। मेरा होगा ना फिर। आओ पापा, मैं जीती, मुझे ये पक्का पता है, जीत गई हूँ पापा मैं। एवं जीत गई हो? मैं जीत तो गई हूँ। वाकई जीत गई है। मेरे साथ। चलो, ये पहले 0-0 करो थारे। 0 नहीं। कोई भी नहीं जीता। आधी ठंड बहुत लग रही थी, जैकेट पहन लिया, शाम का एरिया है और अभी चलते हैं। ये जी ईगल पिकनिक एरिया इन्होंने बनाया हुआ है, बेंचेस लगे हैं और अभी हम आगे चलते हैं जंगल में और जाकर देखते हैं क्या जंगल में हमें कोई शेर मिलता है। बच्चे आगे आगे जा रहे हैं जंगल में, हम भी उनके पीछे पीछे चलते हैं। ये है जी जंगल का सीन अंदर का। उम्मीद करता हूँ कि या तो शेर मिलेगा या कोई रिछ मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा इंशाल्लाह। खैर खैरियत से वापस आएंगे। खुशक पत्तों पर चलते हुए
खुशक पत्तों की जो है छनछनाहट, खनखनाहट या क्या है, आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मेरे हिसाब से तो चिड़चिड़ ही होती है। ये जंगल के अंदर हम इस वक्त हैं और घना जंगल है। इतना भारी भरकम जो है वो दरख्त एक गिरा हुआ है, और ये जिस दरख्त के ऊपर गिरा हुआ है वो दरख्त नहीं गिरा, लेकिन ये दरख्त गिर चुका है लकड़ी के बने हुए ब्रिज से गुजरते हुए। डर लग रहा है कि कहीं ये ब्रिज टूट ही ना जाए। नीचे इतनी गहरी खाई है, देखें आप, यहाँ से हम छलांग भी लगा सकते हैं। कितनी, ओए होए होए होए, ध्यान से जाना पड़ेगा, बहुत गहरी खाई, पता तो है कुछ भी नहीं है। जंगल में जाते हुए मुझे इस चीज की समझ नहीं लगी कि जंगल के अंदर इस इंसेक्ट किलर को लगाने का क्या मकसद है। इसमें सारी शहद की मक्खियां और वो फंस के मरी हुई हैं। घना जंगल है और कांटे भी चुभ रहे हैं, लेकिन हिम्मत तो नहीं हारनी, जाना तो है आगे। अब आए हैं, एंजॉय तो करना है, गिर के नहीं, बच बच के। बच्चे तो बच्चे होते हैं। ये देखें, इन्होंने जो है अपने जेबों में जो है वो पत्थर डाली और छन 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 की आवाजों के साथ चले। ये क्या कर रहे हो आप लोग? इधर देखो जरा। आप लोगों की वीडियो बन गई है और यही ब्लॉग में लगेगी। क्या कर रहे थे? पत्थरों के साथ कर रहे थे। आप लोगों ने कमेंट में बताना है कि क्या ये पीटीवी का चैनल जब ख़राब हो जाता था, सिग्नल नहीं थे आते, तो ये वैसा नहीं लग रहा। और ये पानी की लहर, जब लोग चले जाते हैं तो ऐसे परिंदे, ये टर्की जो हैं, ये बेंचों के पास आते हैं, विज़िट करते हैं, और जो इन्हें लोगों का बचा खाना मिलता है वो खाते हैं। अल्लाह ताला की शान के इतना बड़ा दरख्त, उसकी जड़ें देखें, ये जड़ों से उखड़ गया। कोई तूफान आया होगा। जी दोस्तों, बात ये है कि आम रूटीन में ना तो ट्रैक्स पे चलते हैं, ना ऐसी कोई एक्टिविटी होती है। मेरी टांगें तो दे गई हैं जवाब, और बच्चे चल रहे हैं आगे आगे। हाय हाय, एक कप चाय, चाय। घूमते हुए जंगल में अयाशी करते हुए रिच शेर कुछ भी नहीं मिला, अलबत्ता टांगें जरूर थक गई हैं। और उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आने की सूरत में आपने जो करना है आपको पता है। अपना और अपने गिरदोनवा का बहुत ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते जाइएगा। बता ही देता हूँ क्या करना है, आप पता चल गया। अल्लाह हाफिज।